ओ बड़े भैया, भैया खाली पेट मेरे दिमाग की बत्ती नहीं चलती भैया। भैया समोसे खिला दो। मैंने सारे लोग देखे पर इसको जैसे नहीं देखा। आप लोग बड़े बड़े ठाकुर लोग, अब छोटे छोटे लोगों को तो बोली मोटू सारे समोसे तुम अकेले खा जाओगे। अभिषेक भाई आए हैं हमारे साथ, आज इनको भी कुछ खिलाओ ना। आहा, हर महादेव। देखिए, आज मैं एक आपको ऐसे शख्स से मिलाने वाला हूँ जो कि कॉमेडी भी करते हैं, मिमिक्री भी करते हैं और हमारे जो कि मोटू पतलू की भी आवाज़ें भी निकालते हैं। तो आइए मिलाते हैं इन। हेलो नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं हूं जीतू सिंह और मेरे साथ आए हुए हैं अभिषेक मुझसे मिलने के लिए, और ये चाहते हैं कि मैं इनके लिए मोटू और पतलू की जो मिमिक्री है वो इनके सामने पेश करूं। इन्होंने काफ़ी सारे शोज़ भी किए हैं और काफ़ी कॉमेडी मतलब मिमिक्री भी किए हैं, ऑगी की भी मिमिक्री करते हैं और काफ़ी आप कॉमेडी मतलब करते रहते हो। हाँ जी, मैं कई सारे शोज़ वगैरह किए हुए, मैंने कई सारे कार्टून्स में भी आवाज़ दी हुई है। अच्छा। जैसे कि मोटू पतलू में ओ बड़े भैया, भैया खाली पेट मेरे दिमाग की बत्ती नहीं चलती भैया। भैया समोसे खिला दो। ये है मोटू कैरेक्टर की आवाज़, और ऑगी है ए भैया भैया भैया, इन कॉकरोचों ने मुझे बहुत सताया यहाँ। कोई मुन्ना, तू टेंशन ना ले, इन सबको एक एक के पकड़ के मारूंगा। ओए हमें मारेगा तू? कॉकरोच पार्टी जिंदाबाद। कॉकरोच पार्टी जिंदाबाद, कॉकरोच पार्टी जिंदाबाद। मैं तो बौखला गया रे बाबा। तो ये सारे कार्टून्स की जो आवाज़ें हैं वो आप सब लोगों को सुनने के लिए मिली गई होंगी। और मैं ऑगी ऑन द कॉकरोचेस और मोटू पतलू कई सारे जो कैरेक्टर हैं, जैसे कि बूढ़ी बाबा, ऐसा कौन कौन का 20 साल का तजुर्बा है। चिंगम जी, अयो मां, इम्पॉसिबल चिंगम के हाथ से बचना है, इम्पॉसिबल। और ये भाई साहब आए हैं मेरा इंटरव्यू ले। जैसे अगर आप कहीं शो करने आते हैं तो वहाँ पर पब्लिक का बहुत ज़्यादा क्राउड रहता होगा। जी पब्लिक का बहुत सारा क्राउड रहता है, बच्चों का प्यार रहता है, पब्लिक का भी प्यार रहता है। और जैसे मैं शो करता हूँ तो ये कार्टून्स मिमिक्री जब भी करता हूँ तो बच्चे जो हैं बहुत ज़्यादा इनको लाइक करते हैं और बड़े भी लाइक करते हैं इनको। ऐसी बात नहीं कि बड़े लोग नहीं देखते, बड़े लोग भी देखते हैं। अच्छा। और बड़े लोगों को भी एक कैरेक्टर बहुत प्यारा है मोटू का। मोटू कैरेक्टर जो है कि अभी काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहे हैं। मोटू हो गया, ऑगी ऑन द कॉकरोचेस हो गए, ये सब चीज़ें जो हैं ट्रेंडिंग में रहती है। तो ये चीज़ें भी कभी बंद नहीं हो सकती। इसलिए मैं शो वगैरह पे जब भी जाता हूँ तो हमेशा यही वॉइस जो है बच्चों को और बड़ों को सबको यही सुनाता हूँ। अच्छा, ये बताइए, जैसे अगर आप कहीं पर शो करने गए जी तो वहाँ पर जैसे पब्लिक का क्राउड तो रहता ही रहता है, जी। तो आपने कहाँ कहाँ पर शो करे हैं? मैंने कई सारी जगहों पे शो किया हुआ है। देहरादून में किया हुआ है, मंसूरी में किया हुआ है, और अपना दिल्ली में एडवेंचर आइलैंड में किया है। और ये एडवेंचर आइलैंड में आप मेरी वीडियोस भी देख सकते हैं। मैं म्यूज़िक एल्बम वगैरह भी करता हूँ, तो वहाँ पे भी मेरी वीडियोस देख सकते हैं आप लोग। और अभी मेरा फ़िलहाल एक नया गाना आया हुआ है, सावन चल रहा है, तो सावन में मेरा एक नया गाना आया हुआ है, बोली नाचे डीजे पे। और एक सॉन्ग और है डिफ़ाल्टर छोरा, वो भी है। हमारे गोविंद भाई हैं उसके अंदर और मैं हूँ पुलिस कैरेक्टर के अंदर। अच्छा। तो वो सॉन्ग ये बताइए, जैसे अगर आप कॉमेडी एक्ट करते रहते हैं तो आप किसी बॉड मतलब हीरो की या कॉमेडी मिमिक्री कर सकते हो? हाँ, जैसे कि सैफ अली खान है। वाह क्या बात है, ऐसा ये वाह। ये सैफ अली खान है जो कि हमारे कार्टून्स में भी कई सारे लोगों ने आवाज़ दी हुई है। कार्टून्स में सैफ अली खान जी ने भी दी हुई आवाज़ है, ठीक है। तो मुझे सैफ अली खान की भी आवाज़ आती है। और एक पुराना कैरेक्टर है, अगर आप लोग इस चीज़ को पहचान पाएँ तो इसको कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि ये किसकी आवाज़ है। मैंने सारे लोग देखे पर इसको जैसे नहीं देखा। आप लोग बड़े बड़े ठाकुर लोग, अब छोटे छोटे लोगों को तो भूल ही जाते हैं। ये मेरा भांजा बिलायत गया था पढ़ने के लिए, आप ही ने तो इसका सारा खर्चा दिया था। अगर ये आवाज़ अगर आप पहचान जाए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके पास आऊँ और आपसे मिलूँ, इस तरीके की वॉइस और आप लोग सुनना चाहते हैं हम, तो अभिषेक भाई जी से कांटेक्ट कीजिए और इनके थ्रू आप मुझसे मिल सकते हैं। अच्छा, ये बताइए, जैसे आपने मिमिक्री के अलावा और कहाँ कहाँ पर काम किया, जैसे कहाँ कहाँ तुम्हारे शूट चलते हैं वो एक बार बता दीजिए। अच्छा, मेरा म्यूज़िक एल्बम्स वगैरह है, मेरी शॉर्ट मूवीज़ वगैरह भी हैं, कई सारी हैं। हरियाणवी सॉन्ग हैं, भोजपुरी सॉन्ग हैं, हिंदी सॉन्ग हैं। आप उन सब में भी मुझे देख सकते हैं। मेरे कई सारे सॉन्ग हैं जो कि यूट्यूब पे एंड गूगल पे अवेलेबल है। आप गूगल पे सर्च करेंगे जीतू सिंह ठाकुर हिंदी सॉन्ग, तो प्यार हो गया सॉन्ग जो है वो मेरा आ जाएगा।
अच्छा अच्छा, जैसे आपने मूवी में भी एक्ट किया है? जी, मैंने मूवी भी की हुई है, शॉर्ट मूवी की है, अभी तक कोई बड़ी मूवी तो नहीं की। अगर मौका मिलेगा तो ज़रूर करेंगे। बड़ी मूवी मैंने नहीं की है, छोटी मूवी जो की हुई है वो मैंने ज़ॉम्बी इज़ बैक कर रखी है। और ऐसी कई सारी मूवियाँ हैं जिनका नाम मुझे याद नहीं है। दिल्ली के लौंडे 2 वो भी मैंने कर रखी है। तो ये सब जो मूवियाँ हैं शॉर्ट मूवी, उन्होंने मैंने काम कर रखा है। अच्छा ये बताइए, जैसे अगर आप मोटू और जैसे ऑगी की भाई जैक की आवाज़ें निकालते हैं, तो ये आपने ये कला है आपने कभी सीखी थी या अपने आप अंदर से ही आती है? नहीं, ये तो गॉड गिफ्टेड है। और अच्छा। बस आता गया, प्रयास करते गए तो उस तरीके से हो गया। अब क्या है कि अलग अलग जगहों पे फिर मौका मिलने लग गया, तो कार्टून्स में आवाज़ देने का मौका मिल गया, तो वहाँ पे मैंने कार्टून्स में आवाज़ देना स्टार्ट कर दी। अच्छा, एक और बार आप मोटू की आवाज़ निकाल देते हैं? ओके, अब मोटू की आवाज़ एक और बार सुनना चाहते हैं? मैं मोटू की आवाज़ एक और बार निकालता हूँ। मोटू की आवाज़ मुझे को बहुत अच्छी लगती है, मोटू और पतलू की, इसलिए मैं मोटू पतलू की आवाज़ दोबारा से सुनना चाहता हूँ। बड़े भैया, भैया समोसे खिला दो, क्योंकि समोसों में जो मजा है वो किसी और चीज में नहीं। मोटू, सारे समोसे तुम अकेले खा जाओगे? अभिषेक भाई आए हैं हमारे साथ, आज इनको भी कुछ खिलाओ ना। क्यों नहीं, आज जरूर खिलाएंगे, अभिषेक भाई को भी समोसे खिलाएंगे। और आप भाई की वीडियोस देख रहे हैं और भाई का जो चैनल है उस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। ए भैया इनके चैनल को सब्सक्राइब कर देना, कमेंट भी कर देना, लाइक जरूर करना, बेल आइकन बुलाना ना भूलना, ठीक है ना? ए भैया।